फर्स्ट या सेकेंड सॉन्ग। माय टॉपिक इज वेंटिलेटर। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि वेंटिलेटर है क्या। वेंटिलेटर इज ए लाइफ सेविंग मशीन। पेशेंट्स को ऑक्सीजन लंग्स तक प्रोवाइड किया जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव किया जाता है, यही वेंटिलेटर। मेरा ये definition, the gradual process of reducing and eventually removing from mechanical ventilator support from a patient when they are able to breathe by their own। जब पेशेंट खुद से सांस लेने लग जाता है, जब पेशेंट खुद से सांस ले पाता है, तब हम मैकेनिकल वेंटिलेटर सपोर्ट को रिमूव करते हैं, वही प्रोसेस को हम वेनिंग बोलते हैं। व्हाट आर द इंडिकेशन टू स्टार्ट द वेनिंग प्रोसेस। वेनिंग कब स्टार्ट करना चाहिए? तो फर्स्ट है स्टेबल वाइटल साइन, सेकेंड एडवोकेट ऑक्सीजनेशन, थर्ड पेशेंट अवेक एंड एबल टू प्रोटेक्ट एयरवे, फोर्थ स्टेबल हीमोडायनामिक्स, नो अनमेंशन। स्टेबल वाइटल साइंस यानी हार्ट रेट, ब्लड प्रेशर, ब्रीथिंग आर विद इन नॉर्मल और एक्सेप्टेबल रेंज। वाइटल साइंस, एनीबॉडी नो द ब्लड प्रेशर, नॉर्मल ब्लड प्रेशर 120/80? Yes, 120/80 is the normal blood pressure. According to European Society, the normal blood pressure, elevated blood pressure acceptable range में हो रहा है, तो acceptable range means 121 to 139. It is the blood pressure. If patient has 121 to 139 blood pressure, then we should start the weaning process. क्योंकि acceptable range में हो रहा है, अगर patient का vital ये blood pressure 139 तक start कर सकते हैं। Second one, advocate oxygenation यानी saturation। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखेंगे सैचुरेशन है क्या। कैरीज हाउ मच ऑक्सीजन, यानी ऑक्सीजन कितनी कैरी कर रहा है ब्लड, या फिर कितनी % ऑक्सीजन है ये ब्लड में, कितनी ऑक्सीजन है, या फिर रेस्पिरेटरी सिस्टम और हार्ट कितनी एफिशिएंटली ऑक्सीजन को सप्लाई कर रहा है। तो ऑक्सीजन सैचुरेशन मोर देन 90%। नॉर्मल क्या है, वही ऑक्सीजन सैचुरेशन। ऑक्सीजन सैचुरेशन आ रहा है तो आप वेनिंग प्रोसेस स्टार्ट कर सकते हैं, यानी मैकेनिकल वेंटिलेटर सपोर्ट से इसको निकाल सकते हैं। देन थर्ड, पेशेंट अवेक एंड एबल टू प्रोटेक्ट एयरवे। अब वाइटल साइन स्टेबल हो गया और मेंटेन हो गया एस्पिट्यूड। अब पेशेंट ऑलरेडी अब कॉन्शियस में आ गया, पेशेंट अलर्ट एंड अवेक एंड कैन कफ एंड क्लियर सिक्रेशन टू कीप द एयरवे सेफ। अब अपना एयरवे सेफ रखने के लिए पेशेंट क्या है, खांसना स्टार्ट करता है ताकि उसका एयरवे सेफ रहे। तभी अगर वैसा दिखा तो आप ये वेनिंग प्रोसेस स्टार्ट कर सकते हैं। देन नेक्स्ट फोर्थ, स्टेबल हीमोडायनामिक्स। हीमो मीन्स ब्लड, डायनामिक्स मीन्स फ्लो। हीमोडायनामिक्स मीन्स हाउ योर ब्लड फ्लोज थ्रू योर ब्लड कैपिलरीज, नो ऑनगोइंग शॉक एंड मिनिमल मसल प्रेशर। पेशेंट को कोई इंटरमिटेंट वेंटिलेटर, the ventilator give small boost when the patient breathes। जब पेशेंट सांस लेने लग जाता है तब जो है ना वेंटिलेटर एक अपनी तरफ से प्रेशर, पॉजिटिव प्रेशर देता है ताकि पेशेंट को आसानी हो जाए। सेकेंड, SIM सेंट्रलाइज इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन। वेंटिलेटर में सेट किया जाता है वॉल्यूम और प्रेशर, तब पेशेंट सांस लेते कभी रुक जाता है तो जब वेंटिलेटर उसको सपोर्ट करता है। देन नेक्स्ट थर्ड, टीप स्प्राइल। अब जब पेशेंट वेंटिलेटर पे है तो एनी हाउ उसको ET ट्यूब लगे हुआ रहता है, एंडोट्रैकियल ट्यूब। तो ET ट्यूब से टीप स्प्राइल क्या है बोले तो वेंटिलेटर स्टैंड बाय पे रखते हैं, यानी इसको कोई वेंटिलेटर का सपोर्ट नहीं देते, खाली इसको ET ट्यूब के जरिए ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं। एग्जाम्पल देता हूँ मैं स्लीप अपनिया केस। यानी स्लीप अपनिया में क्या होता है, प्रेशर ये पेशेंट सांस लेता है, फिर थोड़ी देर के बाद स्टॉप होता है, फिर सांस लेना स्टार्ट करता है। तो जब स्टॉप होता है, जब CPAP मोड में अगर वेंटिलेटर को रखे तो जब वो स्टॉप होता है तब इसको वेंटिलेटर सपोर्ट करता है। देन एडवांटेजेस की बात करते हैं, रिड्यूस वेंटिलेटर डिपेंडेंस। पेशेंट स्टार्ट लाइंग मोर ऑन देयर ओन ब्रीथिंग, यानी पेशेंट को इतना खुद पे भरोसा हो जाता है कि अब वो खुद से सांस ले सकता है। Then next, prevents complication of prolonged ventilation. Prolonged ventilation can cause lung injury, infection like ventilator-associated pneumonia और muscle weakness. अगर पेशेंट prolonged ventilation पे रहा तो उसको lung injury भी हो सकती है, infection होता है जैसे कि ventilator-associated pneumonia हो सकता है और muscle weak होने लग जाता है। Then next disadvantages, give them respiratory failure. Respiratory failure means पहले ये जानना है respiratory failure क्या होता है। लंग्स जो है आपका सही से ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज सही से नहीं कर
पाता है। इसकी वजह से क्या होता है, बॉडी में ऑक्सीजन कम हो जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा हो जाता है, तो रेस्पिरेटरी फेलियर हो जाता है। ये डिसएडवांटेज है अगर जल्दी करेंगे। रीइंट्यूबेशन रिस्क, फिर रेस्पिरेटरी फेलियर हुआ तो फिर से इसको पेशेंट may need to be back on ventilator when the patient रेस्पिरेटरी फेलियर। जब पेशेंट रीइंट्यूबेशन रिस्क पे है तो पेशेंट को फिर से वेंटिलेटर पे लाना पड़ेगा, क्योंकि वेरी कॉम्प्लिकेशन। सो आई विल कंक्लूड माय टॉपिक हियर। थैंक यू टू ऑल फॉर लिसनिंग।